हेलो फ्रेंड, देख पा रहे ये हीरो की सुपर स्प्लेंडर बाइक आ चुका है। इसमें है ना फ्रेंड, जो प्रॉब्लम है ना वही आपके साथ में शेयर करने वाला। लेकिन छोटा मोटा प्रॉब्लम है, लेकिन ये अगर प्रॉब्लम समझ में नहीं आया ना फ्रेंड, तो छोटा प्रॉब्लम को बहुत ही बड़ा समझना पड़ेगा। क्योंकि देख पा रहे फ्रेंड, ये दूसरा गैरेज से होता है, इसके पास भी आया। उसके बाद मेरे को कॉल करके बोला भाई एक गाड़ी है, इसको भी पहले उसको खुला था, ठीक है। मतलब इसका बहुत ही मतलब जब भी गाड़ी रन कर रहा है उसी टाइम में बहुत ही एक साउंड कर रहा है, ठीक है। जो साउंड आ रहा है ना, मतलब जो भी एक खड्डा वड्डा है उसी जगह पे एक आवाज़ कर रहा है, ठीक है। तो आवाज़ करने का मेन इंपॉर्टेंट क्या है, पूरा इसको खोला था, खोलने के बाद देखा उसका कुछ लूज हो गया है क्या नहीं, वो चेकिंग किया, फिर भी इसको समझ में नहीं आ चुका। दूसरा गैस से होता ही जब भी इसके पास आया, इसके पास जब भी आया ये भी खुल के देखा, अंदर कुछ भी प्रॉब्लम समझ में नहीं आया। मेन इंपॉर्टेंट का बात कर रहा है यार, आपका पास भी इस तरीके प्रॉब्लम कोई भी आया तो आप आसान तरीके से आप चेक कर सकते हैं। किस तरीके से चेकिंग कर सकता, मैं अभी बिना खोल के मैं आपको पहले दिखा दे रहा है, उसके बाद ही मैं खोल के दिखाने वाला। देख पा रहे हैं फिर इस जगह पे जो अभी रबर देख पा रहा है फिर ना, ये रबर का वजह से प्रॉब्लम कर रहा है, क्योंकि रबर एक ख़राब हो चुका है। देख पा रहे हैं इसका कितना ज़्यादा प्ले है। जब भी इसका बहुत ही ज़्यादा एक जो टूटा वाला रोड पे जब चल रहा है ना, उसी टाइम पे इसका साउंड कर रहा है। मतलब आपको लगेगा इसका स्टीयरिंग का कॉन्सेप्ट ख़राब हो चुका, लेकिन नहीं फ्रेंड, इसका जो स्टीयरिंग का कॉन्सेप्ट भी ख़राब नहीं हुआ, जिसको बॉल रेसर बोला मतलब वो ख़राब नहीं हुआ ना। ये आया, ठीक है, पूरा खुल के देखा, बोला नट बोल्ट लूज हो गया होगा, इसलिए उसको खोलने के बाद भी इसको प्रॉब्लम है ना, समझ में नहीं आ चुका। उसके बाद मैं देख रहा है, देख पा रहे हैं ये जो रबर है ना, इस जगह पे एक रबर लगाना मांगता, इस जगह पे एक अंदर का तरफ है, मतलब पूरा राउंड से उसको लगाने के बाद फुल टाइट करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए फ्रेंड, फाइनल में इसको ओपन करता, ओपन करने के बाद मैं आगे का प्रोसेस आपको बताता। देख पा रहे हैं इसका जो वाइजर है ना, मैं ओपन कर चुका हूँ। उसके बाद आपको डिटेल का साथ मैं अभी दिखा देता रहा। देख पा रहे हैं, आपको लगेगा सही से ये जो रबर है ना फ्रेंड, ये जो राइट साइड में एक, बीच वाला में एक, इस जगह पे रबर है, तो फिर आपको लगेगा ये रबर तो सही देख पा रहा है। तो आपको ये निकालने के बाद आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। जो इसका अंदर क्या आप देखेगा, या इसका नट बोल्ट भी सही है, सब कुछ सही है, फिर भी है अभी साउंड क्या कहाँ से आ रहा है, मतलब अभी खड्डा बड्डा जो भी गिर रहा है ना, फटक से आवाज़ कर रहा है। तो आपको ये ध्यान देना चाहिए ज़रूर से ज़रूर, ये जो गैप है ना डिस्टेंस, ये जो गैप डिस्टेंस है ना, यहाँ से प्रॉपर तरीके से चेक करना मांगता ये रबर हट गया क्या नहीं हटा, ठीक है। ये क्योंकि रबर है ना, ये थोड़ा बहुत ये यहाँ से लूज कनेक्शन हुआ, ठीक है, उसका वजह से प्रॉब्लम हुआ। मतलब यहाँ का एक रबर यहाँ पे ढालना पड़ेगा, एक इस जगह पे रबर ढालना पड़ेगा, और इसको 20 रबर ढालने का बाद ही है ना, इस बड़ा प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। चलिए फिर फाइनली में इसको काम करने के बाद ही मैं आगे का प्रोसेस आपको डिटेल का साथ में बताता। इसी प्रकार से है ना आपको रबर कट करना पड़ेगा, जिस प्रकार से आपको देखा दे रहा है भाई, इसी तरह का है ना छोटा छोटा रबर कट करने के बाद ही आपको ये फेविक्विक का माध्यम से इसको लगाना पड़ेगा। ये जो गैप है ना, डिस्टेंस है ना, वो होना नहीं चाहिए। अगर डिस्टेंस है तो आपका जब भी गाड़ी रन करेगा ना, उसी टाइम पे ये यहाँ का और यहाँ का दोनों का वाइजर का है ना, वो डिस्टेंस में टच होएगा। जब भी टच होएगा तब भी उसको एक साउंड आएगा। इसलिए फ्रेंड अभी तीनों तो देख पा रहे कंपनी से फिटेड किया, ये वाला एक, इधर का बीच वाला एक, राइट साइड में एक, तो फिर अभी और भी एक यहाँ पे लगाएगा एक, और लेफ्ट साइड में और एक लगाएगा। लगाने के बाद ही इसका मैं फुल टाइट करने के बाद आपको देखा था इसमें कोई भी पिले है क्या नहीं, और प्रॉब्लम सॉल्व होगा क्या नहीं, और 100% प्रॉब्लम सॉल्व भी हो जाएगा। आपको लगेगा यहाँ से कुछ भी नट बोल्ट लूज़ होगा, लेकिन फिर इसका अंदर नट बोल्ट कोई भी लूज़ भी नहीं है, प्रॉपर तरीके से सेट है, सिर्फ इसी का प्रॉब्लम था। चल फिर फाइनली मैं इसको अभी पूरा फिटिंग करने के बाद ही मैं आगे का प्रोसेस आपको बताता। देख सकता फ्रेंड, अभी वाइजर है ना कंप्लीट में लगा चुका। अभी देख सकता फ्रेंड, इस जगह पे लगा चुका, इस जगह पे भी लगा चुका। देख पा रहे फ्रेंड, अभी 3 था ना उस टाइम, अभी देख पा रहे फ्रेंड क्या 2 एक्स्ट्रा लगाए, 5 हो चुका। ये रबर का वजह से है ना, ये बहुत मतलब ये टास्क को भी होता था नहीं होता था, ठीक है। मतलब ये डिस्टेंस है ना, डिस्टेंस का वजह से ही इसका प्रॉब्लम हो चुका। चलिए फ्रेंड, ये प्रॉब्लम तो 100% सॉल्व हो चुका। अगर बाय द बाय आपका पास भी आया ना, तो आप सबसे पहले इसके ऊपर ध्यान देने का, तो 100% प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। चलिए फ्रेंड, ये भी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका। चलिए फ्रेंड, मेरा वीडियो देखे अगर आपको लगता थोड़ा सा भी अगर जानकारी ना यार, एक लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं ना, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि मैं छोटा मोटा इन्फॉर्मेशन बनाता, लेकिन ये बहुत ही काम का है यार। जो भी मैं बनाता वीडियो काम का चीज़ है।